तो गाइज जैसा कि आप अभी अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैं Redmi Note 5 Pro को यूज़ कर रहा हूं और इसमें मैं MI10 की ग्लोबल बीटा 9.2.14 14 फरवरी 2019 वाली अपडेट को यूज़ कर रहा हूं। वैलेंटाइन डे वाली अपडेट को यूज़ कर रहा हूं। आप लोगों के फ़ोन में भी ये अपडेट जल्दी आने वाली है। आज फ्राइडे है, फ्राइडे इवनिंग तक आप लोगों को ये अपडेट देखने को मिल जाएगी। तो गाइज जैसा कि आप सबको पता है, जब भी कोई भी ग्लोबल बीटा की अपडेट आती है या स्टेबल की अपडेट आती है, हमारे चैनल पे आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिल जाती है। इस वाले अपडेट में सबसे पहली ग्लोबल बीटा अपडेट देखने को मिली थी क्लोज बीटा 9.2.11 की अपडेट। उसके रिगार्डिंग मैंने आप लोगों को वीडियो बनाकर दिखा दी थी, क्या नए फीचर्स देखने को मिलती है, क्या इंप्रूवमेंट की गई है, क्या बग फिक्सेस की गई है और बैटरी की परफॉर्मेंस कैसी देखने को मिलती है। सारी डिटेल्स मैंने गाइज आप लोगों को ऑलरेडी बनाकर दिखा दी है। वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है हमारे चैनल पर। सारी वीडियोज की लिंक आपको ऊपर आई बटन में या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हाय, माय नेम इज सरफराज एंड आई एम द फाउंडर ऑफ ओनली टॉक। तो पहले गाइज आप लोग मेरी इस वीडियो को देख लेना, उसके बाद से उन वीडियोस में चले जाना है। लेकिन गाइज जाने से पहले वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल को दबा देना। ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट्स आप लोगों को सबसे पहले मिलती रहेगी। गाइज देख सकते हैं, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, फ्राइडे मॉर्निंग का वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और जनरली जितनी भी ग्लोबल बीटा अपडेट होती है, पब्लिक बीटा अपडेट होती है, वो हम लोग को फ्राइडे को देखने को मिलती है। सम केसेस में कभी कभी फ्राइडे को अपडेट नहीं मिलती है तो सैटरडे संडे या फिर मंडे को अपडेट मिल जाती है, लेकिन जनरली फ्राइडे को अपडेट मिलती है। तो आज शाम तक वेट करें, इवनिंग तक वेट करें, इवनिंग तक आप लोगों की डिवाइस में भी अपडेट देखने को मिल जाएगी। उससे पहले गाइज हमारे एक व्यूवर है, एक सब्सक्राइबर है, जफर खान भाई साहब। तो गाइज देख सकते हैं जफर खान साहब हमारे जो सब्सक्राइबर हैं, भाई Note 5 Pro में साउंड बीटा में बेकार चल रहा है। इनके फ़ोन में साउंड में प्रॉब्लम आ रही है। ये ग्लोबल बीटा रोम को यूज़ करते हैं, हमारी तरह ही ग्लोबल बीटा रोम को यूज़ करते हैं, लेकिन इनके फ़ोन में, इनके Note 5 Pro में साउंड में कुछ इशू है। तो मैं आप लोगों को अपने Redmi Note 5 Pro में दिखा देता हूँ। तो गाइज देख सकते हैं मैं Redmi Note 5 Pro यूज़ कर रहा हूँ। MI वर्जन आप देख सकते हैं यहाँ पर 9.2.14 है, ग्लोबल बीटा रोम है। तो गाइज देख सकते हैं। तो भाई अगर आप ये वीडियो को देख रहे हैं या फिर और भी जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं जिनके फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी, तो उन सबको मैं बता देता हूँ गाइज, मैं इस वीडियो को अपने इस फ़ोन में Redmi Note 5 Pro में मैंने वीडियो को प्ले किया। तकरीबन गाइज आप देख सकते हैं मैंने 1 मिनट 7 सेकंड तक मैंने स्क्रीन रिकॉर्डर किया है। गाइज मुझे कोई भी साउंड की इशू देखने को नहीं मिली है। अगर आपके डिवाइस में स्टिल इशू देखने को मिल रही है तो आप लोग ये इस वाली अपडेट का वेट करें। इसके बाद भी अगर आप लोगों को प्रॉब्लम मिलती है, दिक्कत मिलती है, कोई इशू रहती है, तो आप लोग एक बार स्टेबल पर जाकर स्विच करके चेक कर सकते हैं क्या साउंड की इशू स्टिल आप लोगों को स्टेबल में भी देखने को मिल रही है। और अगर स्टेबल में भी आप लोगों को इशू देखने को मिलेगी साउंड वाली, तो मैं आप लोगों को एक बार सजेस्ट करूंगा कि आप लोग एक बार सर्विस सेंटर को विजिट कर लें। दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इस अपडेट में आप लोगों को क्या क्या नए फीचर्स देखने को मिलेगी। नए फीचर्स के रिगार्डिंग मैं यूज़ कर रहा हूँ, ऑलरेडी मुझे पता है क्या क्या नए फीचर्स देखने को मिली है। और अगर आप लोग भी पहले से इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, पहले से पता करना चाहते हैं कि आप लोगों के फ़ोन में क्या अपडेट आने वाली है या फिर क्या अपडेट आप लोगों को देखने को मिल सकती है नेक्स्ट अपडेट में, तो आप लोग हमारे चैनल पर सब्सक्राइब रहिए, लाल वाले बटन को काला कर दीजिए और काले वाले बटन को नीला कर दिए, और आप लोगों को लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट्स हमेशा सबसे पहले मिलती रहेगी। तो गाइस सबसे पहले चेंज हम लोग को देखने को मिलेगी, MI वर्जन आप लोगों को चेंज होती हुई दिख जाएगी। ये तो ऑब्वियस सी बात है, चेंज होती हुई दिखेगी। गाइस ये पहली बीटा अपडेट होगी हम लोग के डिवाइस में जब से छुट्टी मिली है, जब से चाइना में हॉलीडे की फेस्टिवल चल रही थी, न्यू ईयर के फेस्टिवल चल रही थी। इसके बाद से ये हम लोग को पहली अपडेट देखने को मिलेगी ग्लोबल बीटा में। इसके बाद एक और सेटिंग में देखने को मिल जाती है। अगर हम अपडेटर वाला पेज में जाएंगे, 3 डॉट्स पे क्लिक करेंगे और अपडेट सेटिंग में जाएंगे तो आप देख सकते हैं अदर्स में एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है, रिसीव अपडेट्स अर्ली। ये फीचर्स अगर आप लोग बीटा यूजर्स हैं तो बीटा यूजर्स को तो ऑलरेडी एवरी वीक अपडेट मिलती है। अगर Redmi Note 5 Pro के लिए कोई अपडेट रिलीज हुई है बीटा में तो वो सभी डिवाइस को मिलेगी, और अगर नहीं हुई है तो किसी डिवाइस को नहीं मिलेगी अगर आप लोग बीटा यूजर हैं। तो जहां तक मेरा मानना है, ये अपडेट्स, ये जो फीचर्स आप लोगों को हम लोगों को देखने को मिल रही है, ये बेसिकली स्टेबल यूजर्स के लिए है। स्टेबल में जब कोई अपडेट आती है तो कुछ बीटा टेस्टर को आती है और आने के बाद कुछ देर के बाद वो अपडेट गायब हो जाती है। जैसा कि आप लोगों को काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि भाई मुझे अपडेट देखने को मिली थी लेकिन कुछ देर के बाद मैंने अपडेट नहीं किया, वो अपडेट जो है गायब हो गई। तो ये फीचर्स बेसिकली अगर आप लोग स्टेबल यूजर हैं तो उसके लिए ही ये फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलेगी, और आपके डिवाइस में स्टेबल अपडेट दूसरे लोगों के कंपेयर में आप लोगों को अपडेट पहले देखने को मिल जाएगी। और ऐसी इन्फॉर्मेशन गाइज आप लोगों को कोई नहीं बताएगा, ऐसी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इसी चैनल पर देखने को मिलेगी। दूसरी फीचर्स की गाइज बात कर लेते हो तो मी पे एप्लीकेशन हम लोग को देखने को मिल जाती है। एक अलग से एप्लीकेशन हम लोग को देखने को मिल जाती है अपने फ़ोन में
पहले ये फीचर्स हम लोग को अकाउंट्स में देखने को मिलती थी, लेकिन अब इसे इसकी एक डेडिकेटेड एप्लीकेशन देखने को मिल जाती है। तो गाइज इसमें काफ़ी सारे फीचर्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। रिचार्ज एंड बिल पेमेंट कर सकते हैं, मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। और इसके बाद गाइज अगर आप लोग फाइल मैनेजर को यूज़ करते हैं, Xiaomi की मी फाइल मैनेजर को यूज़ करते हैं, तो आप लोगों को एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आप लोगों को अभी जनरली 2 ऑप्शन देखने को मिलती होगी, तीसरी ऑप्शन हम लोग यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इसके रिगार्डिंग मैंने करीबन आप लोगों को 3 हफ्ते पहले इसके रिगार्डिंग एक आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दी थी। तो गाइज देख सकते हैं मैं फाइल मैनेजर का एक बीटा यूजर हूँ, बीटा टेस्टर हूँ। तो मुझे तो ये अपडेट काफ़ी दिनों पहले ही मिल गई थी और इसके रिगार्डिंग मैंने आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी दे दी थी क्या चेंज देखने को मिली है। आप लोग प्ले स्टोर पर जाएंगे, अपने एप्लीकेशन को अपडेट करेंगे तो सेम ये फीचर्स आप लोगों को डिवाइस में देखने को मिल जाएगी। ये वाली फीचर आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा गाइज आप लोगों को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रही है थीम वाली एप्लीकेशन में। अगर थीम वाली एप्लीकेशन आप ओपन करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर न्यू लेआउट देखने को मिल जाते हैं, न्यू अपडेट देखने को मिली है। तो गाइज मैं आप लोगों को बता देता हूँ, वो अपडेट अभी तक ऑफिशियल नहीं है, वो अभी बीटा फेस में है। और अगर आप लोग उसे अपने फोन में यूज करते हैं तो आप लोगों की थीम वाली एप्लीकेशन हमेशा क्रैश कर जाएगा। आप लोग यहाँ पर इस सर्च आइकन पर क्लिक करके कुछ भी किसी भी थीम को सर्च करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन क्रैश कर जाएगी। इसलिए मैंने उसके रिगार्डिंग कोई भी डेडिकेटेड वीडियो नहीं बनाई। उसके बाद अगर सेटिंग में जाएंगे, लॉक स्क्रीन पासवर्ड में जाएंगे और एडवांस सेटिंग में जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है, स्मार्ट कवर मोड। तो गाइज ये फीचर्स मेरे पास अभी Xiaomi की 3 डिवाइसेस है, Redmi Note 5 Pro, Redmi Note 6 Pro और Redmi Y2। तो Note 5 Pro में और Note 6 Pro में ये फीचर्स देखने को मिल जाती है, लेकिन Y2 में ये फीचर्स नहीं है। तो हो सकता है कुछ हाई एंड डिवाइसेस में ये फीचर्स देखने को मिल जाएगी और जो बजट डिवाइसेस है, मिड रेंज वाली डिवाइसेस है, उनमें शायद ये फीचर्स देखने को ना मिले। ये फीचर्स क्या है, फ्लिप कवर, स्मार्ट फ्लिप कवर को अगर आप लोग अपने फोन में यूज करेंगे और जैसे ही फ्लिप कवर को आप लोग बंद करेंगे, उसके कवर को आप लोग ऐसा कवर करेंगे तो आपके फोन लॉक हो जाएगी और जैसे ही उसी कवर को आप लोग ओपन करेंगे आपकी फोन अनलॉक हो जाएगी। तो स्मार्ट कवर ये वाली फीचर हम लोग को स्मार्ट फ्लिप कवर में देखने को मिल जाएगी। इसके बाद गाइस अगर आप लोग मी क्लाउड में जाएंगे तो मी क्लाउड की इंटरफेस आप लोगों को कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगी। गाइस मैं आप लोगों को साइड बाय साइड में दिखा देता हूँ। ये हम लोग की न्यू वर्जन देखने को मिल जाती है, मी क्लाउड इसे रिवैम्प किया गया और ये हम लोग को ओल्डर लुक देखने को मिल जाती है जो मेरे Redmi Note 6 Pro में मैं अभी ओल्डर वर्जन यूज कर रहा हूँ। बाकी गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग को एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाती है, पावर सेविंग सिंक, यानी पावर सेविंग। अगर इस फीचर को हम लोग एनेबल कर देंगे तो हम लोग के फोन जब चार्जिंग से कनेक्ट रहेगा या स्क्रीन हम लोग की ऑफ रहेगी और डाटा ऑन रहेगी तो हम लोग को बैकग्राउंड में हम लोग के सभी इंपॉर्टेंट डाटा को ये सिंक कर लेगा अपने सिस्टम में, अपने क्लाउड पे ये सिंक कर लेगा। उसके बाद गाइज एक और फीचर देखने को मिली है, एज ऑफ नाउ वो एक बग है, डार्क मोड वाली फीचर। अगर आप लोग देखे होंगे, अगर मेरी डार्क मोड वाली वीडियो को नहीं देखे तो मैं आप लोगों को ऊपर यहाँ पर वीडियो की लिंक आई बटन में या फिर वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप लोग उस डार्क मोड वाली फीचर को देख लेना, कैसे आप लोग उसे अपने फोन में यूज कर सकते हैं। लेकिन गाइज ये बात कंफर्म है कि MI 11 में हम लोग को डार्क मोड की फीचर्स देखने को मिलने वाली है। और MI 11 में क्या क्या नए फीचर्स देखने को मिलने वाली है इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो एक बार आप लोग जरूर से जरूर मेरी किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक किया करें, वहां पे आप लोगों को इंपॉर्टेंट लिंक मैं देता हूँ वीडियोज की, जो आप लोगों के लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो गाइज बस यही कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देनी थी इस वीडियो में। अपडेट आप लोगों को जल्दी देखने को मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में जरूर डाल देना। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को दबा देना ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए। टिल देन हैव अ ग्रेट डे।